सबको पता है कि मोदी जी किसी भी देश में जाने के लिए अपनी खुद की हवाई जहाज का इस्तेमाल किया करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस प्लेन की कीमत कितनी है और दुनिया का सबसे महंगा एरोप्लेन कौन से देश के प्रधानमंत्री के पास है? जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए। दोस्तों, 2020 से पहले भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी एक साधारण प्लेन का इस्तेमाल किया करते थे, जिसमें नॉर्मल यात्रियों के बैठने के लिए कुर्सियां भी लगी हुई थी। लेकिन 2020 में अमेरिका से 2 बोइंग विमान मंगवाया गया और इस प्लेन में इस्तेमाल होने वाली सबसे पावरफुल इंजन भी लगवाए गए हैं। और तो और इस विमान में ऐसे सिस्टम लगे हैं जो अपनी तरफ आने वाले मिसाइल्स की दिशा भी बदल देते हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाली इस प्लेन की कीमत 8,500 करोड़ है और वही इस दुनिया का सबसे महंगा विमान अमेरिकी राष्ट्रपति के पास है, जिसकी लागत 20,000 करोड़